लेकिन एक सेकंड, लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? व्हाट ए क्वेश्चन। ये मैं क्या कर रहा हूँ? पिछले 1.25 मिनट से तुम देख रहे हो मैं क्या कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे इलेक्शन चल रहे, वोटर आईडी बना रहा हूँ मैं। देख भी ना। देखिए वैसे मेरे पास भी ज्यादा टाइम है नहीं, मेरी खुद की बीवी डिलीवरी करने वाली है। आपकी बीबी की अभी डिलीवरी है ना, तो हमारे यहाँ करवाइए। हमारे यहाँ स्कीम भी चल रही है। आधा घंटा अगर डिले हुआ ना हमारी तरफ से, तो एक की बजाय हम 2 बच्चे देंगे। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।